क्या आपने कभी ये सोचा हेलो है गाइस, कि इस वीडियो को फूकने के लास्ट तक बाद देखो, इतनी मजा आ खांसी जाएगा। क्यों आती लास्ट है? तक ये देखते मैं सोचना रहिए। कि ये मैं क्यों पूछ रहा हूँ। तो दरअसल हमारी रेस्पिरेटरी सिस्टम यानी सांस की नलियां, ट्रैकिया और ब्रोंकियल ट्यूब्स, म्यूकस और छोटे छोटे बाल जैसी चीजें जिसे सीलिया कहते हैं उससे ढकी होती हैं। म्यूकस हमारा सुपर हीरो है जो धूल, कीटाणु जैसे हानिकारक चीजों को फंसाता है और सीलिया उन चीजों को बाहर निकाल देती है। लेकिन जब कोई इंसान फूकता है तो वो हजारों खतरनाक केमिकल्स अपने अंदर खींचता है। ये केमिकल्स हमारे सीलिया को या तो डैमेज कर देते हैं या तो अधमरा कर देते हैं और नतीजा वो हानिकारक चीजें फंसी रह जाती हैं और उन चीजों को बाहर निकालने के लिए हमारा शरीर खांसी का हल्ला मचाता है।